मैंने ऑर्डर किया था सैनडिस्क का अल्ट्रा माइक्रो एस डी एच सी, राइट। उसका रीज़न ये है कि मैंने काफ़ी रिसर्च किया था, मैंने काफ़ी सर्च किया अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट पे। मुझे ही पता चला कि अगर आप UHS कार्ड ही ऑर्डर करते हैं तो दैट विल बी अ गुड ऑप्शन, बिकॉज राइट और रीड जो होता है कैमरा के अंदर, जब आप एक वीडियो को राइट कर रहे होंगे, सो उसकी स्पीड काफ़ी अच्छी मिलती है। सो दैट्स वाई मैंने सैनडिस्क का ये वाला SD कार्ड ऑर्डर किया है। सो गाइज़, मैंने ऑर्डर किया था ये गोरिल्ला ट्राइपॉड। रीज़न बिहाइंड गोरिल्ला ट्राइपॉड ऑर्डर करने का वो जस्ट आपको कुछ ही सेकंड से पता चलेगा जैसे मैं इसको ओपन करूँगा। सो इस गोरिल्ला ट्राइपॉड में आपको एक मिलता है इसका रिमोट, जो आप एप्लीकेशन के थ्रू एंड्रॉयड मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं वाया ब्लूटूथ, राइट। बट डेफिनेटली ये रिमोट आपके एक्शन कैमरा के लिए काम नहीं आएगा। सो अभी के लिए मैं इसको स्किप करता हूँ। सो यस, ये गोरिल्ला ट्राइपॉड ऑर्डर करने का सबसे बड़ा रीज़न कि आप इसको कैसे भी मोल्ड कर सकते हो, राइट। सी, आपको जैसे चाहिए आप वैसे इसको मोल्ड कर सकते हो, जो कि एक नॉर्मल ट्राइपॉड में पॉसिबल नहीं हो पाता। सी, सो काफ़ी फ्लेक्सिबल है एंड काफ़ी इजी टू यूज़ है। सो इसलिए मैंने प्रेफर किया एंड डेफिनेटली इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे रखी है। सो यू कैन जस्ट गो टू अमेज़ॉन एंड फाइंड दिस प्रोडक्ट राइट अवे। और इस ट्राइपॉड के साथ एक मोबाइल होल्डर भी आया है। सो राइट नाउ मैंने उसको यूज़ किया हुआ है अपने इस मोबाइल डिवाइस के लिए, जिससे कि मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। सो गाइज़, अनबॉक्सिंग एसेसरीज़ पार्ट 3 में मैंने बाकी के एसेसरीज़ भी रिवील किए हैं। डोंट फॉरगेट टू चेक इट आउट।